अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं कि आप लोग विदाउट कॉपीराइट रिलैक्सिंग म्यूज़िक किस तरह आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग ये मेथड स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें तो आप लोगों को कभी भी कोई इशू नहीं आएगा कॉपीराइट का। ठीक है, तो आप लोगों ने गूगल को ओपन करना है और यहाँ पे आप लोगों ने टाइप करना है रिलैक्सिंग साउंड नो कॉपीराइट। ठीक है, और फिर आप लोगों ने एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप लोगों को सबसे टॉप पे जो लिंक नज़र आ रहा है आप लोगों ने उसको ओपन करना है। ठीक है, मैं इसको न्यू टैब में ओपन कर रहा हूँ। आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं रिलैक्सिंग मेडिटेशन म्यूज़िक फ्री डाउनलोड। ठीक है, और ये हमारे पास फ्री यूज़ एंड यूट्यूब एंड ऑल प्रोजेक्ट्स यूज फॉर कमर्शियल पर्पस मोनेटाइजेशन जस्ट कॉपी पेस्ट एट्रीब्यूशन व्हेन रिक्वायर्ड सी इंस्ट्रक्शन एंड द ट्रैक पैक। तो आप लोगों ने सबसे पहले उस साउंड पे क्लिक करना है, जो भी साउंड आप लोगों को पसंद आए। ठीक है, तो आप लोगों ने यहाँ पे जो आप लोगों को डाउनलोड का ऑप्शन नज़र आ रहा है, बटन नज़र आ रहा है, तो आप लोगों ने इस पे क्लिक करना है। ठीक है, और ट्रैक के नीचे आप लोगों ने ये जहन में रखना है, ये जो टेक्स्ट आप लोगों को नज़र आ रहा है आप लोगों ने इस टेक्स्ट को कॉपी करना है। कॉपी पे आप लोगों ने क्लिक करना है। जहाँ पर भी आप लोगों ने इस वीडियो को अपलोड करना है उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वाला टेक्स्ट आप लोगों ने ज़रूर वहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, तो फिर आप लोगों को कभी भी कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा। ठीक है, तो आप लोगों ने इस डाउनलोड पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करना है। ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी पहले से डाउनलोड किया है तो मैं आप लोगों को पहले से ये डाउनलोडेड ऑडियो ओपन कर रहा हूँ। आप लोग ये देख रहे हैं, तो आप लोग इस तरीके से फ्री कॉपीराइटेड म्यूज़िक डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोगों ने इस टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी करना है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों ने फिर पेस्ट करना है। ठीक है, किस तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग वो लिंक पेस्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब को ओपन कर रहा हूँ। ठीक है, और यूट्यूब को ओपन करने के बाद मैं यूट्यूब स्टूडियो में जाता हूँ। ठीक है, और यूट्यूब स्टूडियो में जाने के बाद यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन नज़र आ रहा है अपलोड वीडियोस। मैं सेलेक्ट फाइल पे क्लिक कर रहा हूँ। फॉर एग्जांपल एक वीडियो मैं उठा रहा हूँ यहाँ से, फॉर एग्जांपल ये वाला वीडियो है। ठीक है, और मैं ओके पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन, ये वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे आप लोगों ने वो पेस्टेड कॉपी लिंक आप लोगों ने यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, तो फिर आप लोगों पर कभी भी कॉपीराइट इशू नहीं आएगा। ठीक है, तो ये स्टेप्स आप लोगों ने ज़रूर फॉलो करने हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ चुके हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। टेक केयर एंड गुड बाय।